औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेरे दोस्तें अज़ीज़ें को खुर्शीद का सलाम पहुँचे। आज की वीडियो धमाकेदार और आला वीडियो और नस्ली जानवरों की वीडियो। काफ़ी अजीज़ दोस्त कह रहे थे खुर्शीद भाई जोड़ा बना कर दिखाएँ अबलग का, जिसके होंठ गुलाबी हों, आँख सफ़ेद हो और अच्छे कलर में हो। आज मेरे पास पहुँचे हैं मेरे भाई दोस्त अजीज़, दो मेल और फीमेल, किस्मत वाला और नसीब वाला लेगा। ये है मेल पहले नंबर पर, कलर आपके सामने और होंठ आपके सामने, आँखें आपके सामने, छोटे से कान छोटे, ये देखें माशाल्लाह नंबर 1 चीज़ और आला चीज़ और बनने वाली चीज़ और ख़ूबसूरत चीज़ ये है खुर्शीद के पास मौजूद भी है और दस्तयाब भी है। आला चीज़ देखें, नंबर 1 चीज़ देखें और दूसरी साइड ही देख लें। उम्र 5 से 6 माह 2027 के लिए, ठीक है ना भाई। ये तो आला चीज़ और अच्छी चीज़ चलता हुआ भी देख लें। इसके बाद दिखाता हूँ फीमेल लता कौल सिंह। माशाल्लाह किस्मत वाला लेगा। इधर चेक से छोड़े, माशाल्लाह अल्लाह के काम देखें, कुदरत के शान देखें और खूबसूरती देखें। इसको कहते हैं आला माशाल्लाह। ये खुर्शीद का वादा करता है, वादा कर कर निभाता है और वादे के मुताबिक जानवर दिखाता है। ये है फीमेल 5 से 6 माह। जोड़ा लेंगे तो मज़ा और है, अकेला लें तो मज़ा और है। जैसे आपकी मर्ज़ी हो वैसे खुर्शीद की मर्ज़ी। खुर्शीद का काम होता है नस्ली और असली जानवर दिखाना। आगे आपका काम है देखना और पसंद करना, मेरी मेहनत का सिला देना। मेहनत क्या, लाइक शेयर आपने करना है तो रोज़ाना की आपको नई वीडियो मिलती रहे। दूसरी साइड भी देख लें, कान छोड़े सी, कानों की लेंथ देखें और खूबसूरती देखें। और शेरे प्रांड में ये शेरा कहते हो, हम लोग इसको शेरा कहते हैं शेरे प्रांड में। और ये देखें और हवाना देखें, हवाना गुलाबी, अल्लाह के शान देखें। और दूसरी साइड भी देख लें, छोटे सी दूसरी साइड भी देख लें। माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ और आला चीज़ और नस्ली चीज़। तो चला कर भी दिखाता हूँ लता खोल से। माशाल्लाह नसीब वाला किस्मत वाला लेगा। तो यह है खुर्शीद का काम, खुर्शीद का असूल और खुर्शीद की तरतीब। झालर ऐसे जैसे पंखा हो, वाह कानवठी सिंह झालर दिखा। ये माशाल्लाह जैसे सहीवाल का बछड़ा हो, यह है इसकी झालर और खूबसूरती। दोनों साथ भी चला कर दिखाता हूँ, देख लें। बकरा खोल से ये हम सन जोड़ा, बराबर का जोड़ा और आला जोड़ा, असली जोड़ा, ठीक है ना भाई। आप देखते रहें, आप अपना शौक़ पूरा करें। खुर्शीद अपना काम पूरा करता है, कर कर दिखाता है, वादे के मुताबिक काम करता है खुर्शीद। ठीक है ना भाई। और फ़ौरन कॉल करें, फ़ौरन टोकन लगवाएं। ये जोड़ा आपके नसीब में है तो अल्लाह के फ़ज़ल से आपको मिलेगा, नहीं तो किसी और के पास चला जाएगा। लेगा इसको शौकीन, शौक़ वाला और आला नस्ल जो रखता है उसी के लिए है ये जोड़ा, ठीक है ना भाई। तो मेरे से सौदा लें ना लें वो तो किस्मत की बात है, नसीबों की बात है।
और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें और दोस्तों अजीज़ों में शेयर भी किया करें। आपके लिए मेहनत लगाता हूँ, नई वीडियो दिखाता हूँ और नया जानवर लेकर आता हूँ। कचरा तो बाज़ार में बहुत मिलता है और नस्ली और असली जानवर कम मिलता है।